अगर बहुत ज्यादा डिप्रेस्ड हो ना तो अपने आप को आईने में देखना और एक बात सोचना कि कल भी तो सुबह होगी ना, कल भी तो सूरज उगेगा, कल भी तो मेरी नींद खुलेगी। ये दुनिया का आखिरी दिन नहीं है, तो कल मैं वो सब काम कर सकूंगा, कल मैं वो सारी गलतियां सुधार लूंगा। जो हर चीज जो आज मुझे डिप्रेशन में धकेल रहा है, कल मैं वो। हाँ, ये बड़ा तो हो रहा है धीरे धीरे, ये बॉल है देख, बड़ा हो रहा है धीरे धीरे। अबे डिप्रेशन गया भाड़ में, देखना बड़ा हो रहा है। मस्त है ना। हाँ तारी बांध भी जोर